आज मैं आपको दिखाता हूँ अपने बाड़े का गार्डन। उसके बाद में मैं लेकर आ जाता हूँ गाय और भैंस को। गाय माताजी का इंतजार करती है और माताजी गाय को रोटी खिला देती है। उसके बाद हम चले जाते हैं खेत की तरफ। तभी रास्ते में बहुत पानी भरा था। उसके बाद गाय और भैंस को खेत में पहुंचा देता हूँ और निकल जाता हूँ दूसरे खेत की तरफ सुनसान रास्ते से। तभी डरावनी आवाज़ें आती है। इसके बाद मैं खोल देता हूँ खेत का गेट। तभी देखता हूँ तो फसल लेटी हुई अबे थी। साले। आगे देखता हूँ तो फसल खड़ी हुई थी। उसके बाद फार्म पॉन्ड में पानी आ जाता, वो भी इस रास्ते से। ये कुछ पौधे जो मैंने बोए थे और आगे शानदार बिस्तर था। बाय बाय फ्रॉम खेत से।